मंदसौर में गधों को खिलाए गुलाब जामुन, अच्छी बारिश होने पर निभाया वादा। मध्य प्रदेश के मंदसौर में गधों को गुलाब जामुन की पार्टी देने का अनोखा मामला सामने आया है। पिछले दिनों शहर में बारिश नहीं हुई थी, तब इन्हीं गधों से श्मशान में हल चलवाया गया था। इंद्रदेव को प्रसन्न करने के लिए इस मान्यता का पालन किया गया था कि अच्छी बारिश होने पर गधों को गुलाब जामुन खिलाने की बात कही गई थी।